इंस्टॉल हो रही है, लाइक करिए और लाइक करिए, शेयर करना मत भूलिएगा। इंस्टॉल हो चुकी है तो अपन धीरे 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 सारा ये गेम ओपन हो चुकी है। मैं आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरे पास 5 की 4 कॉइन्स है। अब हमें बैक ले जाना चाहिए। इसी ब्राउज़र में आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। यहाँ पर टाइप करना है लकी पैचर, लकी पैचर, इसे डाउनलोड कर लेना है। मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहीं से जाके डाउनलोड कर लीजिए। आप देख सकते हैं लकी पैचर डाउनलोड हो रहा है, हो चुका है इंस्टॉल। आप मेरी वीडियो को आखिर तक देखते रहिए, बीच में कट मत कर दीजिए, आपको समझ में नहीं आएगा। और आप सबवे सफर ही बोल के नहीं, आप ऑफलाइन गेम कोई भी गेम लकी पैचर से हैक कर सकते हैं। ठीक है, हम यहाँ पर जाएंगे। अपडेट मांग रहा है, अपडेट कर लेते हैं पहले। अपडेट हो चुका है लकी पैचर। पीछे आ जाते हैं, हम लकी पैचर में जाते हैं, सबसे सफर में जाएंगे। अब आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, स्क्रीन को टच मत करना वरना चले जाएगा ये।
आप देख सकते हैं सक्सेसफुल हो चुका है। गो टू फाइल में जाना है हमें, फिर यहाँ सबसे सफा अनइंस्टॉल कर देना है इसको। हम अनइंस्टॉल, फिर उसके बाद इंस्टॉल कर लेना है यहीं से। आप देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुकी है गेम। हम इसे ओपन कर लेते हैं। ये ओपन हो रही है। गेम आ चुकी है, आप देख सकते हैं। हम इसे प्ले करेंगे। ये न्यू गेम हो चुकी है। हम यहाँ पर मर जाते हैं। ओके, अब देखते हैं ट्रिक काम करेगी या नहीं। यहाँ पर जाना है, देख सकते हैं 5 कॉइन्स 5 की से यस करना है। देख सकते हैं आप पैसा आ रहे हैं। अब कीज 5 की से आप देख सकते हैं। इस वीडियो को लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, खुदा हाफिज़।